لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. سورة آل عمران کی آیت نمبر 84 کو آپ کے سامنے پیش کیا گیا. اللہ رب العالمین نے اس آیت مبارکہ کے اندر امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور نصارہ کے درمیان فرق کو بیان کیا. سب سے پہلے آیت کے ترجمے کو آپ سن لیں. اللہ نے فرمایا قل آمنا باللہ, اے نبی آپ کہہ دو کہ ہم اللہ کی ذات پر ایمان لائے. اما انزل علینا, اور جو چیزیں ہمارے اوپر نازل کی گئیں, مراد قرآن مجید اور حدیث رسول. وما انزل علی ابراہیم, اور ہم اس پر بھی ایمان لائے کہ جو کچھ اللہ نے حضرت ابراہیم پر نازل کیا. وہ اسماعیل, اور جو کچھ اللہ نے اسماعیل پر نازل کیا. وہ اسحاق و یعقوب, اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسحاق پر حضرت یعقوب پر نازل کیا. والاسباط, اسباط سے مراد یہاں پر حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد اور ان کے نواسے ہیں. وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ, اور ہم ایمان لائے ان تمام چیزوں پر جو کچھ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو دیا, حضرت عیسیٰ کو دیا. والنبیون من ربہم, اور ہم ایمان لاتے ہیں ان تمام انبیاء پر جو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی سے پہلے اس روئے زمین پر نازل کیا. لا نفرق بین احد منہم, ہم ان میں سے کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ, اور ہم سب اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہیں, اللہ کی مطیع ہیں. یہ پوری آیت کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا. بہت غور سے آپ کے درس کو سماعت کریں, کیونکہ بڑی اہم باتیں آج کے درس میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں. سب سے پہلے آیت کا آغاز ہوتا ہے قُلْ آمَنَّا بِاللَّهِ, اے نبی آپ کہو ہم اللہ کے اوپر ایمان لاتے ہیں. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے قل کا مطلب ہے اے نبی آپ کہو. خطاب اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی سے کیا ہے, ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ بات کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, لیکن یہاں پر تمام امت شامل ہے. اللہ تعالیٰ خطاب اللہ کے نبی سے کر رہے ہیں, لیکن اس سے مراد تمام امت کے لوگ ہیں. اور یہ کون سی امت ہے؟ امت محمدیہ ہے. اس آیت کو اور گہرائی میں پیش کرنے سے پہلے ایک اور اہم بات آپ کے سامنے پیش کر دوں. اللہ رب العالمین نے, ابھی آپ نے آیت کا ترجمہ میں آپ نے سنا کہ ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں, اور اللہ پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ جو کچھ اللہ نے نبی پر نازل کیا, اور جو کچھ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر نازل کیا گیا, جو کچھ اسماعیل السلام پر نازل کیا, جو حضرت اسحاق پر یعقوب کیا گیا, جو ان کے حضرت یعقوب کے جو اولاد پر جو کچھ نازل کیا گیا, ہم سب پر ایمان لاتے ہیں. یہاں پر اللہ نے اتنا ڈیٹیل میں بات کیوں کی؟ اللہ کا مقصد کیا ہے؟ اس بات کو آپ جان لیں کہ اللہ رب العالمین نے اس آیت میں یہ بات بیان کی کہ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کو اور نصارہ کو اللہ نے اس بات کا حکم دیا تھا کہ وہ اللہ کے اوپر ایمان لائے, اور ساتھ ساتھ اللہ کے نبی کے اوپر ایمان لائے, اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے نبی پر جو چیز نازل کی قرآن مجید, اس پر ایمان لانے کا اللہ نے انہیں حکم دیا تھا. لیکن اہل کتاب نے کیا کیا, یہود و نصارہ نے کیا کیا؟ نہ اللہ پر ایمان لائے, نہ رسول پر ایمان لائے, نہ قرآن مجید پر ایمان لائے. جبکہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا, دیکھو ہم نے جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کی جو امت بنائی, امت محمدیہ, وہ لوگ تم سے الگ ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ پر بھی ایمان رکھتے ہیں, وہ نبی پر بھی ایمان رکھتے ہیں, اور نبی پر ایمان رکھنے کے ساتھ ساتھ جو چیز نبی پر نازل کی گئی اس پر بھی وہ ایمان رکھتے ہیں.
और उसके साथ साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी अंबिया गुजरे हैं वो इस पर भी ईमान रखते हैं। और साथ ही साथ अल्लाह ने शायद में ये बात बयान की कि नबी पर ईमान के साथ साथ नबी से पर जितने अंबिया नाजिल किए गए उन पर भी ईमान रखते हैं, और उन अंबिया पर जो कुछ किताबें नाजिल की गई, तौरात है, जबूर है, इंजील है और सुहूफ इब्राहिम है, वो इन तमाम चीजों पर ईमान रखते हैं। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ पर उम्मते मुहम्मदिया की एक और क्वालिटी बयान की, एक और खासियत बयान की, क्या है? अल्लाह ने फरमाया ला नुफर्रिकु बैन अहदिन मिनहुम, ये जो उम्मत है ना उम्मते मुहम्मदिया, इसकी स्पेशलिटी ये है कि वो किसी में फर्क नहीं करते हैं, हर नबी को उसका मकाम देते हैं, तौरात को वही मकाम देते हैं जो मकाम होना चाहिए, इंजील को वही मकाम देते हैं जो उसका मकाम था, इसके साथ साथ हर नबी के ऊपर वो ईमान रखते हैं और किसी नबी को किसी नबी से छोटा या बड़ा नहीं समझते हैं। उन्हें जो बात कही गई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम अंबिया हैं वो इस बात को मानते हैं, लेकिन नबी से बढ़कर किसी और के मकाम को वो लोग आगे नहीं करते हैं। ये उम्मत मुहम्मदिया की स्पेशलिटी है। और ये लोग कुरान मजीद पर वैसे ईमान रखते हैं जैसे ईमान रखने का हुक्म दिया गया, जबकि यहूदी ने क्या किया, नसारा ने क्या किया, उन्होंने अपनी किताबों में तहरीफ की, कान छान कर दिया, किताबों में बड़ा चढ़कर बात बयान कर दी, जबकि उम्मत मुहम्मदिया की स्पेशलिटी ये है कि वो कुरान मजीद पर ऐसे ईमान लाते हैं जैसे अल्लाह ने ईमान लाने का हुक्म दिया, और वो इस किताब के अंदर अपनी तरफ से किसी चीज की कमी और पेशी नहीं करते हैं। अब यहां पर देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहला हुक्म हमें क्या दिया, कुल आमन्ना बिल्लाह, ऐ उम्मते मुहम्मदिया के लोगों, जब कभी तुम्हारा मुकाबला अहले किताब से हो, अहले किताब से मुराद यहूदियों से हो या नसारा से हो, तो तुम क्या कहो, आमन्ना बिल्लाह, हम इस बात का इकरार करते हैं कि हम इस बात का ऐलान करते हैं कि हम अल्लाह पर ईमान लाए। अब इस बात को जान लो, इस बात को समझ लो, दाढ़ियां सफेद हो चुकी हैं लोगों की, उम्रें बीत गई हैं, लेकिन उन्हें इस बात का इल्म नहीं है कि अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब क्या है। देखो आप जानते हैं कि इस्लाम के कितने अरकान है, 5 अरकान है, बुनियाद इस्लाम वाला कम से फरमा क्या बोलते हैं फंडामेंटल ऑफ इस्लाम, 5 इस्लाम के 5 बुनियादी अरकान है जिसको मानने वाले को हम कहते हैं मुसलमान। बुनियाद इस्लाम वाला कम से शहादत अल्लाह इलाह इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह व इकामिस सलाह व इताए ज़कात व सुम रमजान व हज्जुल बैत निस्ताल इलै सबीला, नमाज पढ़ना, रोजा रखना, ज़कात देना, ये तमाम इस्लाम के अरकान है। ईमान के कितने अरकान है, बुनियाद ईमान अला 6 अरकान, ईमान के कुल 6 अरकान है, उसमें से अल ईमान बिल्लाह व मलाइका व कुतुबी व रसूली व यौम अल आखिर व अल क़द्र क़ैरी व शर्र। ईमान के 6 अरकान में से पहला रुकन है कि हम अल्लाह पर ईमान लाते हैं, अल ईमान बिल्लाह व मलाइका, मलाइका पर ईमान लाना, व कुतुबी किताबों पर ईमान लाना, रसूलों पर ईमान लाना, आखिरत के दिन पर ईमान लाना, और तकदीर की अच्छाई और बुराई पर ईमान लाने का नाम है ईमान। पता ही चला कि ईमान के 6 अरकान को जो आदमी मानता है तो उसे हम कहते हैं ईमान वाला मुमिन। चलिए अब यहां पर इस बात को जान लें कि अल्लाह पर ईमान लाने का अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है। कुरान मजीद की बेशुमार आयतों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी जात के ऊपर ईमान लाने का हुक्म दिया है। और आप इस बात को जान लें कि अल्लाह पर ईमान लाने के कुल 4 शराइत हैं। अल्लाह पर ईमान लाने के कितनी शर्त है, 4। जब तक ये 4 चीजें आपके अंदर आ जाएं तो समझ जाइए कि आपने अल्लाह पर ईमान लाया है। अब जिसके अंदर ये 4 शराइत पाई ना जाएं उसके अंदर जो है अल्लाह पर ईमान लाने का जो अकीदा है वो कमजोर है। पहली चीज, अल्लाह पर ईमान लाने का पहला मतलब यह है अल-ईमान बिवजूद। आदमी अल्लाह पर जब ईमान लाने का जब बात करता है तो पहली शर्त यह है कि ईमान लाने पर अल्लाह का अल्लाह के ऊपर ईमान लाने की पहली शर्त यह है अल-ईमान बिवजूद,
अल्लाह के वजूद पर आप ईमान लाए, अल्लाह मौजूद है, अल्लाह मौजूद है। अल इस्तिरा मालूम वल कीफ मजहूल वस्सुआल अनहा बिदअ। इमाम शाफई रहमहुल्लाह से सवाल किया गया कि अल्लाह ताला कहां मौजूद है। लोग कहते हैं ना अल्लाह मौजूद है, लोग बात करते हैं कि अल्लाह हर जगह मौजूद है, अल्लाह हर जगह मौजूद है। जी हाँ, अल्लाह हर जगह मौजूद है, लेकिन अल्लाह का इल्म हर जगह मौजूद है, अल्लाह का इल्म हर जगह मौजूद है, ये अकीदा होना चाहिए। लोग कहते हैं अल्लाह हर जगह मौजूद है। जी हाँ, अल्लाह के हर जगह मौजूद होने का मतलब ये है कि उसका इल्म हर जगह मौजूद है। वला यहूदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवा अलियुल अज़ीम। सूरह आयतुल कुर्सी की जो आयतें हैं उसमें यही बात बयान की गई, वला युहीतुना बिशय्इन मिन इल्मि इल्ला बिमा शाअ। अल्लाह का इल्म तमाम चीजों को घेरा हुआ है, वो अपनी जात के लिहाज से कहां मौजूद है, अर्श पर है, लेकिन उसका इल्म तमाम चीजों को घेरा हुआ है। पता ये चला अकीदे का पहला मसला ये है कि अल्लाह मौजूद है लेकिन उसका इल्म हर जगह मौजूद है, वो तो अपने जात के लिहाज से मौजूद है कहां पर, अर्श पर। तो अल्लाह पर ईमान लाने का पहला मतलब यह है कि आदमी अल्लाह के वजूद पर ईमान लाए कि अल्लाह ताला मौजूद है। आप जानते हैं कि उम्मत मोहम्मद की एक खासियत यह है कि आप जानते हैं कि वो अल्लाह ताला पर वैसे ईमान लाते हैं जैसे ईमान लाने का हुक्म दिया गया, वो अल्लाह ताला के वजूद पर ईमान रखते हैं। आप जानते हैं कि इससे पहले एक साइंटिस्ट गुजरा है जो बहुत बड़ा साइंटिस्ट था, बहुत बड़ा आला दर्जे का साइंटिस्ट, बहुत बड़ी बड़ी बातें जानता हूं, साइंस की बड़ी बड़ी बातें करता हूं, लेकिन आप जानते हैं कि कभी भी उसने अपनी जिंदगी में अल्लाह पर ईमान नहीं लाया, अल्लाह के वजूद का इंकार किया। उसने कहा कि दुनिया जो बनाई गई ऐसे ही बनाई गई, इसमें अल्लाह का कोई दखल नहीं है। उसका नाम हाकिंस कुछ था, ऐसा रिश्ते उसका नाम शुरू होता है, हाकिंस कुछ ऐसा नाम है उसका। तो वो जब इंतकाल हुआ, इंतकाल होने पर भी उसने अल्लाह के वजूद का इंकार किया। तो सोचो इतना बड़ा इल्म वाला आदमी, इतना बड़ा साइंटिस्ट, जबकि अल्लाह ताला के बारे में ये बात कहता है कि अल्लाह का वजूद नहीं है, अल्लाह ताला मौजूद नहीं है। तो अल्लाह पर ईमान लाने की पहली शर्त यह है कि आदमी अल्लाह के वजूद पर ईमान लाए कि अल्लाह ताला मौजूद है, और अल्लाह ताला मौजूद है इस लिहाज से कि उसका इल्म दुनिया की तमाम चीजों पर घिरा हुआ है। और दूसरी चीज अल्लाह पर ईमान लाने का दूसरा मतलब यह है कि अल ईमान बिरुबूबियत, आदमी अल्लाह की रुबूबियत पर ईमान लाए कि अल्लाह ताला रब है, अल्लाह रब है। आप जानते हैं कुफारे मक्का जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन थे, उन कुफारे मक्का से जब पूछा जाता तो अल्लाह ताला ने क्या क्या बनाया, आसमान किसने बनाया, तो बोलते अल्लाह बनाया, जमीन किसने बनाई, अल्लाह बनाई, खाना कौन था, अल्लाह था। लेकिन इख्तलाफ था किसमें, उलूहियत में। वो रब को मानते थे, अल्लाह को मानते थे, लेकिन उनका इख्तलाफ था किसमें, उलूहियत में, इबादत में, रब की बंदगी नहीं करते। जब क्या पूछो आसमान किसने बनाया, कहते अल्लाह ताला। वला इन सअलतहुम मन खलक السماوات والارض ليقولن الله। नबी आप इनसे पूछो, सवाल करो कि ऐ कुफार मक्का बताओ आसमान किसने बनाया, कहेंगे अल्लाह ताला, जमीन किसने बनाई, कहेंगे अल्लाह ताला। लेकिन इख्तलाफ था इबादत में। आज हमारा मसला क्या है, हम अल्लाह ताला को रब मानते हैं लेकिन रब जैसा मानना है वैसे नहीं मानते हैं। तो रब पर ईमान लाने का दूसरा मतलब यह है कि आदमी अल्लाह ताला को अपना रब समझे। अल्लाह का रब होने का मतलब यह है कि पैदा करने वाला, खिलाने वाला, मारने वाला, जिंदा रखने वाला, औलाद देने वाला, परवरिश करने वाला कौन है, अल्लाह रब्बुल आलमीन। आज देखो हमारा अकीदा इतना कमजोर हो चुका है, मार देने वाला कौन बोलते हो, बोलते हैं। जबकि अल्लाह पर ईमान लाने का यह मतलब है कि आदमी अल्लाह ताला के रब होने पर ईमान लाए। और तीसरी चीज अल्लाह पर ईमान लाने का तीसरा मतलब यह है कि आदमी अल्लाह की उलूहियत पर ईमान लाए। उलूहियत का मतलब यह है कि इबादत के लायक सिर्फ अल्लाह को समझे, बंदगी के लायक सिर्फ अल्लाह को समझे। इबादत की जितनी शक्लें हैं आप जानते हैं, इबादत की, अल्लाह ताला की इबादत की तीन शक्लें हैं। पहली चीज इबादत की पहली शक्ल यह है कि आदमी अल्लाह पर ईमान लाए और साथ ही साथ खौफ अपने दिल में अल्लाह का रखे, खौफ डर
ये अल्लाह किस से खास है। आप अगर अपने दिल में अल्लाह के अलावा किसी और को डर रखते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप अल्लाह ताला की इबादत में कुछ कमी कर रहे हैं। आपके अंदर डर अल्लाह को होना चाहिए। और तीसरी चीज इनाबत, तवक्कुल अल्लाह की जात पर आपके मजबूत होना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे रोजी देने वाला है। वो कैसे भी देखे, जिस तरीके से एक चिड़िया सुबह सवेरे अपने घोंसले से निकलती है शाम में भर पेट वापस आती है, ऐसा आपका तवक्कुल होना चाहिए अल्लाह की जात पर, तब जाकर अल्लाह के ऊपर आपका ईमान मजबूत है। तो पता ये चला, खौफ और ईमान और तवक्कुल, ये तीन अल्लाह ताला के ऊपर इबादत ये तौहीद उलूहियत की तीन शर्तें हैं, खौफ, रजा और इबादत, ये तीन चीजें। और अल्लाह पर ईमान आने का चौथा मतलब ये है कि आदमी अल्लाह के अस्मा व सिफात पर ईमान लाए। अल्लाह रहीम है, अल्लाह करीम है, अल्लाह गफूर है, अल्लाह रब्बुल आलमीन मालिकुल मुल्क है, अल्लाह कुद्दूस है। जितने अल्लाह के अस्मा सिफात हैं, आमतौर पर 99 है अल्लाह के अस्मा सिफात, लेकिन उन अस्मा व सिफात में अल्लाह को तनहा समझे। अल्लाह रहीम है, अल्लाह करीम है, ये तमाम चीज जो अल्लाह के सिफाती नाम है, उन तमाम सिफाती नामों में अल्लाह रब्बुल आलमीन को एक समझे। इसीलिए आप जानते हैं हमारे और कुफारे मक्का के अंदर यही इख्तलाफ है कि उनका भी अकीदा अल्लाह के साथ मजबूत नहीं था, आज हमारा अकीदा भी अल्लाह के साथ पर मजबूत नहीं है, इसीलिए हम और आप मसाइब और मुश्किल का शिकार हैं। आप जानते हैं हमारा अकीदा इतना कमजोर है कि जिस तरीके से अल्लाह के नबी के जमाने में छोटे से बच्चे के अंदर अकीदा मजबूत होता, आज हमारा अकीदा इतना कमजोर है कि आज हमारे बच्चों का अकीदा देखो, अल्लाह कहाँ है, वो तो अल्लाह हर जगह मौजूद है, अल्लाह हर जगह मौजूद है, उन्हें इस बात के लिए कि अल्लाह हर जगह मौजूद है, अर्श पे मौजूद है वो, लेकिन उसका इल्म हर जगह मौजूद है। आज हमारे पास ये अकीदा नहीं है, हमारा अकीदा बिल्कुल अल्लाह की जात पर बिल्कुल नहीं है। अगर अल्लाह की जात पर हमारा अकीदा होता तो आज हम मसाए पुष्का नहीं होते। इसीलिए देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर ये जज्बा था कि आप एक बच्चे को बचपन से ही उसका अकीदा मजबूत करते। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास के आप वाकये को जानते हैं, अल्लाह के नबी ने कहा या गुलाम उअल्लिमुक कलिमातिन इहफ़िज़िल्लाह यहफ़िज़ुका इहफ़िज़िल्लाह तजिदु तुजाहका व इज़ा सअलता फ़सअलिल्लाह। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने कहा कि मैं 9 साल का था, 10 साल की उम्र का था, अल्लाह के नबी ने मेरे अंदर अकीदा इतना मजबूत किया, कहा कि बच्चे इस बात को जान ले, मैं तुझे कुछ बातें बताता हूं, उन बातों पर तू ईमान रख ले, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। इज़ा सअलता फ़सअलिल्लाह, जब कुछ मांगना हो तो अल्लाह से मांग, और मदद तलब करनी हो तो अल्लाह से मदद कर, मदद तलब कर, और जान ले पूरी उम्मत मिलकर, दुनिया पूरी मिलकर अगर तुझे नफा देना चाहे नफा नहीं दे सकते, मगर जब तक अल्लाह चाहे, पूरी दुनिया मिलकर नुकसान तुझे देना चाहे नुकसान नहीं दे सकते, मगर जब तक अल्लाह चाहे। और इस बात को जान ले कि वालम अन उम्मत लव इस्तमात अला यदुरक बिशै लन यदुरक इल्ला बिशै कद कतबहु अल्लाह लक रुफियत अल अक्लाम। बच्चे इस बात को जान ले, कलम उठा लिए गए, वजफति सुहफ सही पे लिखे गए, मतलब ये कि तकदीर लिखी जा चुकी है, तकदीर जो फैसले हैं जिंदगी में आने वाले वो आकर रहेंगे। और इस बात को जान ले वालम अन नसर मअ सब्र, ऐ बच्चे इस बात को जान ले, अकीदा इस बात पर भी ईमान रख कि तमाम मुसीबतें इंसान को अल्लाह ताला की मदद आती है मुसीबतों के बाद। हम क्या करते हैं, पहले मदद होना बाद मुसीबतें, नहीं पहले आपकी मुसीबतें आएंगी फिर नसर रब की मदद आएगी। ये तमाम अकीदे की बातें हैं, आज हमारा अकीदा इतना कमजोर खटिया अकीदा है हमारा, इसीलिए हम मसायब का शिकार है। याद रखें अभी से ही इस वक्त से ही अपने बच्चों के अकीदे को मजबूत करें, क्योंकि कुफार आपके बच्चों के अकीदे पर हमला करते हैं, उनकी सबसे बड़ी साजिश यह होती है कि वो आपके अकीदे को कमजोर करें। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद की सूरह अल इमरान की इस आयत में ने फरमाया कुल आमन्ना बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान लाओ। तो अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब यह है कि तीन चीजें जो है, एक तो अल्लाह की जात पर, अल्लाह की वजूद पर और अल्लाह के रुबूबियत पर, और चौथी चीज अल्लाह के अस्मा व सिफात पर। ईमान का मतलब यह है कि ईमान बिल्लाह, ईमान बिल्लाह में ये चार चीजें शामिल है। आगे की और बातें हैं, वमा उन्जिला अलैना, मगर आपकी तफसीर बहुत लंबी है, ये आयत करीमा
पूरी इस सूरह की जान है, सूरह अल इमरान की पूरी अजान इस आयत में है। तो मैंने आज आपके सामने सिर्फ अल्लाह पर ईमान कैसा रहना चाहिए इसके बारे में आपसे डिटेल बयान की है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि जितनी बातें बताई गई हैं अल्लाह ताला तमाम कुल बातों के मुताबिक अमल की तौफीक अता फरमाए। सुभानल्लाहि बिहमदिही, सुभानकल्लाहुम्मा बिहमदिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।